ये सर हमारे पास में आए हुए हैं, इनको इस जगह थोड़ा पेन है, थोरेसिक एरिया में पेन है और काफ़ी परेशान थे। क्या प्रॉब्लम हो गई थी सर, बताएंगे? सर पहाड़ में था, नहाते वक्त सुबह ठंडे पानी से नसें चढ़ गई थी पीछे कांपने की वजह से, जिसकी वजह से पीछे बैक में 3-4 साल बहुत पेन रहा। सो माय फ्रेंड रिकमेंडेड दिस प्लेस, तो मैं यहाँ पे आया हूँ इस चीज़ को रिजॉल्व करवाने के लिए। ठीक है, अभी हम कैरोप्रैक्टिस एडजस्टमेंट करेंगे सर का। विदाउट मेडिसिन हम काम करते हैं, वी डोंट यूज एनी मेडिसिन, एनी स्टेरॉइड, एनी इंजेक्शन। और 2 से 4 मिनट का ट्रीटमेंट मैं करूँगा, वर्ल्ड क्लास मेजरमेंट में है। और उसके बाद में सर का हम फीडबैक लेंगे कि सर को कैसा लगता है हॉस्पिटल। अभी जो मैंने फिजिकल एग्जामिनेशन किया उसमें मैं जो देख रहा हूँ उस हिसाब से सर का पूरा स्पाइन में रोटेशन हो रखा है और एसआई जॉइंट भी इनका इन्वॉल्व है। लोअर बैक का मैं एग्जामिनेशन कर रहा था, लोअर बैक में काफ़ी ज़्यादा प्रेशर पड़ रहा था और ये देखिए रोटेशन हो रखा है। एक राइट साइड का अब जा रहा है एसआई जॉइंट, लेफ्ट साइड का डाउन जा रहा है। तो आई हैव टू करेक्ट दिस ऑल्सो। पेन सर इस एरिया में बता रहे हैं, लेकिन मैं इनके पूरे स्पाइन का मैनिपुलेशन कर दूंगा। यहाँ पे भी आप पेन बता रहे थे सर? ठीक है, गर्दन एक तरफ रखेंगे, आराम से रखेंगे, आपको कुछ भी नहीं करना है, जस्ट रिलैक्स, आराम से लेटिए, एक लंबी सांस लीजिए, छोड़िएगा, पूरा छोड़िए, बस लंबी सांस, पूरा छोड़िए, ठीक है, रिलैक्स। नेक भी इन्वॉल्व है इनकी, मैं आपका पूरा कर दे रहा हूँ सर, ठीक है? हाँ, रिलैक्स रखेंगे, आराम से, एक लंबी सांस लीजिए, छोड़िएगा, बस रिलैक्स, डीप ब्रीथ, छोड़िए, पूरा छोड़िए, रिलैक्स, रिलैक्स। कपिल नाम बताइए। जी। कपिल जी एकदम आराम से लेटना है, ठीक है, घबराना नहीं है। और बॉडी को जितना लूज छोड़ेंगे उतना अच्छा रहेगा आपके लिए। एकदम लूज छोड़िए, हाँ, एक लंबी सांस, छोड़िएगा, पूरा छोड़िए, गुड, लंबी सांस, पूरा छोड़िए, पूरा छोड़िए, गुड, रिलैक्स, फिर से लंबी सांस, पूरा छोड़िए, पूरा छोड़िए, पूरा छोड़िए, ठीक, रिलैक्स, ठीक, रिलैक्स। एक एक वर्टिब्रा को मैं थोड़ा मोबिलाइज कर दे रहा हूँ, रिलैक्स, रिलैक्स, बस रिलैक्स छोड़िए, रिलैक्स छोड़िए, रिलैक्स छोड़िए, ठीक है, एकदम आराम से रहिए। करवट लेके उठिए, दोनों हाथ पीछे करिए, गर्दन को बीच में रखेंगे, गर्दन को, इसको, माथे को बीच में, बस। अब बॉडी को हिलाएंगे नहीं, ठीक है, लूज रखेंगे। अब हिलाइए नहीं, गर्दन को मत हिलाइए, रिलैक्स रखिए। बहुत ज़्यादा रोटेशन था, है अभी, ये लूज छोड़िए, लूज, एकदम लूज। शॉर्टनिंग देखिए बहुत ज़्यादा इसमें हो रखी है, लेफ्ट लेग में शॉर्टनिंग बहुत ज़्यादा है। करवट लेकर लेटिए, अंदर, थोड़ा सा अंदर, बस। पैर को अंदर करिए, थोड़ा सा अंदर करिए, और अंदर करेंगे, ये पैर को, पैर, हाँ, नीचे वाला पैर, नीचे वाला पैर को अंदर, रिलैक्स, ढीला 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 ढीला, रिलैक्स छोड़िए, बस। अभी सर का हमने 3 से 4 मिनट में ट्रीटमेंट किया है। थोड़ा वॉक करके आपने देखा? हाँ, मेरे को एक्चुअली क्या लगता है ना, मतलब अभी एकदम जैसे सब चीज एक प्रॉपर पॉस्चर में है, वो पॉस्चर का भी कुछ इशू था, तो वो मेरे को लगता है रिजॉल्व हो चुका है। मैं तो एक अलग प्रॉब्लम लेके आया था, बट और एडिशनल प्रॉब्लम मेरे को लगता है रिजॉल्व हो चुकी है। कैसा लग रहा है सर अभी? फीलिंग फाइन, बट कमिंग टू द डेली रूटीन शायद वो चीज एक लॉन्ग रन पे नहीं होगा। आई विल टीच यू द एक्सरसाइजेस व्हिच यू हैव टू डू टू मेंटेन दिस पोस्चर। अभी आपको कैसा फीडबैक देंगे हमारे इस? फीडबैक बहुत अच्छा है। इनफैक्ट मैं बहुत तारीफ सुनने के बाद ही आया था, मैं काफी परेशान हो रहा था, अभी मैं म्यूजिक प्रोड्यूस कर रहा था घर पे, तो मैंने मम्मी को कहा यार पेन बर्दाश्त नहीं हो रहा, लेट मी गो देयर एंड रिजॉल्व में पता करके आता हूँ। सर ने तो बस एकदम रिजॉल्व कर दिया। थैंक यू सर। एक परमिशन चाहिए कि वीडियो में दूसरे लोगों को दिखा सकते हैं? बिल्कुल जरूर, ताकि लोग अवेयर हों और सबका इस चीज से वो सॉल्यूशन हो। थैंक यू, शुक्रिया।